हेलो दोस्तों, तो आज हम निकल जाते हैं स्ट्रीट फूड ट्राई करने के लिए। फर्स्टली ट्राई करते हैं हम दोनों डोसा। और देखा तो यहाँ पर इतनी भीड़ लगी हुई है, फिर हमने वेट किया और फाइनली इतना वेट करने के बाद हमारा डोसा आ चुका है। और ज्योति को वेट नहीं होता इसलिए मेरे से पहले खाना स्टार्ट कर दिया इसने। और फिर इसके बाद मैं भी लग चुकी थी खाने पर। और डोसा तो टेस्टी था ही, उससे ज्यादा इसका सांभर टेस्टी था। और सांभर तो हमने कम से कम 3 बार मंगाया क्योंकि था ही इतना टेस्टी। और इसको फिनिश कर हम चले गए कुल्फी लेने। और ज्योति तो कुल्फी लेकर इतनी खुश हो रही है जैसे बच्चों को आइसक्रीम दिला देते ऐसे। यहाँ इसको कुल्फी खाने देते हैं और हम मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में। तब तक के लिए बाय बाय।